बोलिए <स्टेखे> <स्टेखे> नमस्कार मी सुनील कात्रे महाराष्ट्राने छत्तीसमध्ये आपलं सर्वांचं स्वागत आहे देशभरामध्ये प्रजासत्ताक दिन मोठ्या आनंदात साजरा होतो आहे सव्वीस जानेवारीला प्रजासत्ता दिन साजरा होत असताना आज आपण तळोजा फेज टू नवी मुंबईमध्ये आलेलो आहोत ओलिव्ह पॅरेडाईसमध्ये देखील सर्व धर्मसमभाव असा एक कंटेंट ठेवून प्रजासत्ताक दिन साजरा करण्यात आला आहे चिमुकल्यांसोबत वयवृद्ध देखील यामध्ये सामील आहेत यामध्ये पाहायला गेलं तर विशेष हे आहे की सर्व धर्म समभाव हा जो संदेश आहे मोठ्या प्रमाणात इथं देताना दिसत आपल्यासोबत ओलिव्ह पॅरेडेजचे काही पदाधिकारी आहेत काय प्रतिक्रिया आहे काय नेमकं गणित होतं सगळं जाणून घेऊया सर तुमच्याकडे होतो क्या कैसा क्या, क्या चाहोगे प्रजासत्ताक दिन के निमित्त सर्वधर्म समूह का एक संदेश यहाँ पे गया है क्या बतांना चहोगे पहिले तर सभी को आज पे दूसरी बात आज जो हमने इवेंट ऑर्गेनाइज किया है एक ये था की जो लोक के मन में आज घर बैठा हुआ है की ये ये कास्ट के हैं ये वो कास्ट के हैं ये ये रिलीज़स के हैं तो ये सबको आप अगर सोसाइटी में रहते हो तो आपने देखा जाएगा कि आज कुछ तकलीफ होती है सोसाइटी इसमें तो पहले हक के आने वाला आपका तो बाजू वाला रहेगा और इसमें क्या है आज लोग बोलते हैं कि हिंदू खतरे में, में है मुस्लिम खतरे में है क्रिश्चन खतरे में है अगर मैं सही बोलूँ सही मान में तो अगर सोशल मीडिया बंद कर दो तो कोई खतरे में नहीं है सोशल मीडिया ख़तरे में आ जाएगी ठीक है तो इतने संदेश हमने ये किया था और ये एक्टिविटी हर बिल्डिंग्स में होना चाहिए क्योंकि जो बच्चे हैं जो नई पीढ़ी है जो जो नए जनरेशन है उनको ये सब चीज़ें का मालूम और ये सब चीज़ें होना चाहिए सर देखा जाए तो बच्चे लोग ने सर्वधर्म समाव के बहुत शानदार तरीके से यहाँ पे पेश किया है क्या कहना चाहोगे ये भारत में हर जगह होना चाहिए कैसे देखते हो इस प्रोजेक्ट को जी ज्योति है अपने यंग पीढ़ी से आजकल सभी लोग सोशल मीडिया पे ज़्यादा ही प्रभाव हो गए जैसे कि जब हम थे अपने टाइम पे तो हमने खुद देखा है कि हमारे टाइम पे इतना सब मिले था नहीं सर तो हम लोग सभी में अधिकतर फैन लोग जो थे मुस्लिम थे या क्रिश्चन थे तो हमने कभी वो देखा ही नहीं था कि हाँ इसमें ये है उसमें वो है आज क्या हो गया है कि पहले से ही मन में डाल दिया गया है कि भाई ये ऐसा है वो वैसा है ठीक है तो जैसे कि उन्होंने बोला कि राम भी वही है अल्लाह भी वही है जिसस भी वही है आप मानोगे ये सब कुछ वही रहेगा और सोसाइटीज़ में जो होता है ना ये एक्टिविटीज़ होना चाहिए कि बच्चे लोगों को एक अच्छा मैसेज भी जाएगा और इसमें से मैं हिंदू हूँ तो मुस्लिम धर्म में क्या चीज़ें होती हैं हमको मालूम होना चाहिए हर धर्म के लोगों को हर चीज़ें मालूम होना चाहिए आ, सर आपके पास आता हूँ <laughs> सर क्या कहना चाहोगे बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पे होली पैराडाइज में प्रजात्ता दिन सेलिब्रेट हुआ है अनोखा स्वरूप यहाँ पे देखने को मिला है कैसा देखेंगे देखो मैं ये कहना चाहूँगा कि देश भी एक घर की तरह होता है एक सोसाइटी की तरह होता है हम पूरे देश को तो बदलने की बात करते रहते हैं लेकिन सबसे पहले हम अपने घर और सोसाइटी को बदलने की छोटी सी प्रयास किए हैं कि हम इस सोसाइटी में सब एक दूसरे मिल के रहते हैं चाहे वो कोई भी कास्ट कोई भी धर्म का है वही मैसेज हम यहाँ से देना चाहते हैं और तो हम भी चाहेंगे कि सारे लोग जो भी इसको देख रहे हैं सुन रहे हैं तो उसको फॉलो करें कि ये सब हम एक हैं और इसी देश के पास हैं और इसी सोसाइटी से जैसे हमने मैसेज दिया वैसे हम सब एक हैं सर गेलं तर इथे लहान मुलांनी मोठ्या वेगळ्या पद्धतीने सर्व धर्म समभाव असा एक संदेश या ठिकाणी दिलेला आहे कसं पाहता या सगळ्या गोष्टींबद्दल ते चांगलं वाटतं काय बोलू इच्छिता की लहान मुलांसोबत ही जी कल्पना आहे संपूर्ण देशामध्ये राबवली गेली पाहिजे बोला पाहिजे <speaking in foreign language> बोला बोला सर यामध्ये आपण देखील महत्वाचे ठरलेले आहात या ठिकाणी पाहायला गेले तर हिंदू मुस्लिम सिख इसाई असे सर्व धर्म समभाव या ठिकाणी पाहायला आपण देखील याचा एक महत्वाचा भाग आहात कसं पाहता नाही हे दृष्टिकोन चांगला आहे आणि ही व्यवस्था बहुतेक सगळ्या सोसायटी झाली पाहिजे आणि लोकांनी स्वतःहून याच्यामध्ये भाग घेतला पाहिजे आणि कार्यक्रम मस्त झाला नक्कीच पाहायला गेलं तर समाजावर अशा या सर्व धर्मसमभाव या संकल्पनेचा प्रभाव पडेल का हे पाहणं गरजेचं ठरणार आहे हा जर तुम्हाला सर्व धर्मसमभाव साजरा केलेला प्रजासत्ताक दिन आवडला असेल तर अशाच वित्त बातम्या जाणून घेण्यासाठी महाराष्ट्र न्यूज छत्तीस चॅनलला सबस्क्राईब करायला विसरू नका व्हिडिओ जर्नलिस्ट सिद्धेशिंदे सोबत सुनील कादारे महाराष्ट्र न्यूज छत्तीस